दोस्तों, जुरासिक पार्क मूवी आपने जरूर देखी होगी, जिसमें आपने कई भयानक डायनासोर को देखा होगा जो आज पृथ्वी पर मौजूद किसी भी शिकारी जीव से ज्यादा खतरनाक थे। लेकिन उस समय डायनासोर के अलावा भी पृथ्वी पर कई ऐसे जानवर मौजूद थे जो डायनासोर को भी पछाड़ सकते थे। जिस वजह से आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कुछ ऐसे ही जानवरों के बारे में जो डायनासोर से भी ज्यादा खतरनाक थे। इसीलिए इस वीडियो को आप आखिर तक देखिए, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। एर्थ्रोप्लुएरा। हम इस वीडियो की शुरुआत करने वाले हैं एक ऐसे जानवर से जो ना ही डायनासोर से बड़े थे और ना ही मांसाहारी हुआ करते थे। लेकिन अगर आपको सेंटीपैडे और जमीन पर रेंगने वाले कीड़े पसंद नहीं हैं, तो आप इन्हें देखकर यही कहेंगे कि अच्छा हुआ यह पृथ्वी से विलुप्त हो गए। आर्थ्रोप्लुएरा एक तरह के मिलीपैडे हैं जो 2.5 मीटर लॉन्ग हुआ करते थे, और जब यह अपने 1000 पैर पर खड़े होते थे तब किसी क्रिसमस ट्री जितने बड़े लगा करते थे, जिस वजह से सभी शिकारी जीव इनसे दूर रहा करते थे। जैकेलोप्टेरस। जैकेलोप्टेरस एक्वेटिक आर्थ्रोपॉड है, जिसे कई लोग आज जायंट सी स्कॉर्पियन भी कहते हैं। स्कॉर्पियन बहुत खतरनाक होते हैं जिनमें जहर होता है, और अगर ऐसा ही कोई स्कॉर्पियन पानी के नीचे हो तो यकीनन उससे कोई मिलना नहीं चाहेगा। इन्हें जैकेलोप्टेरस नाम जर्मन पैलेंटियोलॉजिस्ट ओटो जैकेल से मिला है, जिन्होंने इस जीव की सबसे पहले व्याख्या की थी। ऐसा माना जाता है कि जैकेलोप्टेरस 2.5 मीटर जितना बढ़ सकते थे, जिनके आगे आज इंसान का टिक पाना नामुमकिन था। यह ताजे पानी में रहा करते थे और अपने बड़े साइज की वजह से दूसरे आर्थ्रोपॉड जानवरों का शिकार भी किया करते थे। डंकलियोस्टियस। इस जानवर का नाम इन्हीं की तरह डरावना है। यह पानी में रहने वाली एक मछली थी जो प्यारी तो बिल्कुल भी नहीं थी, क्योंकि यह शार्क 33 फीट लंबी हुआ करती थी, किसी जिराफ से दुगनी लंबी थी। केवल इस मछली का साइज ही खतरनाक नहीं था, क्योंकि इसके डरावने नुकीले दांत भी बहुत ज्यादा खतरनाक थे। असल में इनके दांत ना होकर इनकी खोपड़ी से जुड़े हुआ करते थे, जिन्हें यह आपस में घिसकर नुकीले किया करते थे, जिसका इस्तेमाल यह शिकार के दौरान करते थे। इनका वजन किसी हिप्पोपोटामस जितना हुआ करता था, जो चंद सेकंड में किसी भी जीव की जान ले सकते थे। हेलिकोप्रियन। इससे अजीब मछली आपने आज तक नहीं देखी होगी, और इस मछली को आज पृथ्वी पर मौजूद किसी भी जानवर के साथ डिफाइन कर पाना लगभग नामुमकिन है। इसे फिश इसीलिए कहा जाता है क्योंकि यह पानी में रहा करती थी, लेकिन पैलेंटियोलॉजिस्ट कम जानकारी की वजह से अभी भी इनकी कैटेगरी को डिफाइन नहीं कर पाए हैं। इनके दांत किसी घुमावदार ब्लेड की तरह थे, और ऊपरी दांत ना होने के बावजूद भी यह आपको काट सकते थे, जिस बारे में सोचना काफी अजीब है। इनके दांतों की वजह से अंदाजा लगाया जाता है कि यह मछली मांसाहारी हुआ करती थी, बट साइंटिस्ट अभी भी यह एक्सप्लेन करने में नाकामयाब हैं कि यह किस तरह के जीवों को अपना शिकार बनाया करती थी, क्योंकि अभी तक इनका कोई भी फॉसिल पूरा नहीं मिला है। लियोप्लेउडोरॉन। प्लेसियोसॉरस और डायनासोर अलग अलग होते हैं। एक समय पृथ्वी पर जन्म लेने की वजह से कई लोग इन्हें सेम मानते हैं, बट उनकी यह धारणा गलत है, और इसके अलावा प्लेसियोसॉरस से भी आप कभी मिलना नहीं चाहेंगे। लियोप्लेउडोरॉन एक ग्रीक नाम है जिसका मतलब नुकीले दांत वाला जानवर होता है। इनके अवशेषों से यह पता चलता है कि यह जानवर बहुत अच्छे तैराक थे, जो बड़ी ही तेजी से तैरते हुए किसी भी जानवर का शिकार कर सकते थे। ऐसा भी माना जाता है कि लियोप्लेउडोरॉन 21 फीट लॉन्ग हुआ करते थे, जिनके दांत 2.5 इंच लंबे थे, जो शिकार को चीरने की काबिलियत रखते थे। दोस्तों, आपको इन जानवरों के बारे में जानकर कैसा लगा कमेंट करें। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें और सब्सक्राइब करें चैनल को ऐसी ही और वीडियोस पाने के लिए। तो हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और देखते रहिए अमेजिंग टॉप 5 चैनल को।